सांस को सांस बाहर छोड़ो। बस ये दर्द है। ठीक है। और फिर ये ऐसे निकल के ऐसे चलता होगा तब ऐसे पकड़ के रखिएगा। कंधा पीछे पीछे देखिए और पीछे देखिए और पीछे देखिए। बस वैसे अच्छा है सर। ठीक लग रहा है। हाँ अच्छा लग रहा है। कितने साल से तकलीफ थी?